जो बंदा 7 दफा सुबह 7 दफा शाम ये पढ़ता है हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। क्या पढ़ता है? हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अच्छा, इसके बारे में हदीस पाक में आता है सच्चे दिल से पढ़े या झूठे दिल से, यानी बगैर ध्यान के पढ़ ले, ऐसे ही पढ़ ले, दिल से ना पढ़े, तब भी इसके फायदे क्या हैं कि अल्लाह इस बंदे के दुनिया आखिरत के बड़े बड़े काम आसान कर देते हैं। हस्बी अल्लाह, अल्लाह इसके लिए काफ़ी हो जाते हैं, अल्लाह इसकी परेशानियां दूर कर देते हैं, अल्लाह इसके रिस्क में बरकत देते हैं, अल्लाह इसके कामों को आसान कर देते हैं, हिफाजत का निज़ाम चलता है। तो मेरे भाई बहनों, 7 दफ़ा सुबह 7 दफ़ा